डेली की तरह मैं पानी में खेलने लग गया। इधर से पानी आता और उधर से कचरा जमा आता। ऊपर देखा तो झाड़ पे से पत्ता भी झड़ रहा था। मुझे कुछ समझने नहीं आया। फिर मैं क्या करा, कचरा साफ कर दिया और पानी को क्लियर कर दिया। यस, मेरा मिशन सक्सेस हो गया और पहुंच गया कॉलोनी के अंदर। आज कॉलोनी में मैं बग्गीज को खाने के लिए कद्दू दे दिया हूँ, अपनी छोटी के लिए चावल दे दिया हूँ। बड़ी तो मट्टी में खोद खोद के बच्चों के साथ खेल रही है। 4 बच्चे आ गए, इधर भी एक 4 बच्चे आ गए। 2 बच्चे इधर है, 2 बच्चे उधर है और 5 बच्चे तो बाहर फिर रहे हैं। मैं आ गया नीम का पत्ता तोड़ने, वो भी बहुत ऊपर है। छलांग मार के कोशिश करने के बाद में से मुझे फाइनली पत्ता मिल गया और कॉलोनी में आके चिड़ियों को दे दिया। वीडियो पसंद है तो लाइक करिए, शेयर करिए।